दोस्तों आज हम डॉलनस एसी की इनडोर पीसीबी को रिपेयर करने जा रहे हैं। ये मेरे पास एक जो है वो कारीगर भाई लेके आए हैं और वो एसी का काम करते हैं, फ्रिज एसी का। तो उन्होंने ये किसी कारीगर को चेक करवाई तो उन्होंने कहा कि ये अब जो है वो तबाह हो चुकी है, ये रिपेयर नहीं हो सकती, तो आप इसको चेंज कर लें। तो वो मेरे पास लेके आए इसको। तो इसकी ये जो सप्लाई साइड है, ये देखें, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। ये देखें, इसमें ये जो आईसी लगा हुआ है ना बूस्टिंग वाला, ये फटा हुआ है और ये इतने ज़ोर से फटा है कि इसका यहाँ से पीस ही निकल गया। ये देखें, अब ये जो मेन आईसी है ना, ये आपका इस चॉपर को बूस्ट करवाता है और यहाँ से ये 12 वोल्ट जनरेट हो गई है। 78.5 को मिलते हैं और 78.5 आगे आपकी ये जो चिप लगी हुई है इसको ड्राइव करता है। तो अब मेन इसमें जो फॉल्ट है, इसकी ये जो सप्लाई है ये ब्लास्ट हुई। अब ये चिप जो है ये मार्केट से मिलती कोई नहीं, तो जो आम कारीगर है ना वो इसको फिर रिजेक्ट कर देते हैं। वो कहते हैं कि ये रिपेयर नहीं हो सकती, अब आप इसको जो है वो नहीं लगा लें। तो ये नई पीसीबी बहुत कॉस्टली है पाकिस्तान में, इसकी काफ़ी प्राइस है, तकरीबन ये 10 से 12 हज़ार के लगभग होगी इसकी प्राइस। तो वो मेरे पास लेके आए हैं, तो इंशाल्लाह इसको रिपेयर करते हैं, इसी को रिपेयर करेंगे और इसमें जो फॉल्ट है वो दूर करेंगे। अब यहाँ इसके 4 पॉइंट बने होते हैं। ये इसकी जो है वो न्यूट्रल है, मेन जो न्यूट्रल है, ये 2 पॉइंट यहाँ पे बने हुए हैं। यहाँ पे आपकी मेन लगती है और इस पॉइंट पे मेन लगती है 220, और यहाँ ये पॉइंट न्यूट्रल वाला और ये आपका जो है वो आगे आउटडोर में चला जाता है और यहाँ आपकी कम्युनिकेशन वायर लगती है। तो ये इसका जो है ये इंटरनल स्ट्रक्चर है और ये कम्युनिकेशन पर 2 आपके कपलर लगे होते हैं। तो मैं पहले भी एक वीडियो इसमें बना चुका हूँ, बल्कि 2 वीडियोस मेरे चैनल पे मौजूद हैं इन पीसीबीज के हवाले से। ये डॉलनस में ये बड़ा कॉमन फॉल्ट आता है, इनमें आउटडोर पीसीबी ज़्यादा ख़राब होती है। E1 एरर आ जाता है, E5 एरर आता है, इसमें E7 एरर देखने को मिलता है। तो अब ये जो है ये तो बिल्कुल डेड है, ये तो इसमें तो एरर तब आएगा ना जब ये ऑन होगी। तो ये इसकी सप्लाई सेक्शन, ये जो इसका सेक्शन है ये वाला, ये तो इसको इंशाल्लाह टारगेट करते हैं और इसमें हम जो लगाने जा रहे हैं ये 5 पिन STR मॉड्यूल है, इसको लगाएंगे। तो अब ये बड़ा आसान तरीका कार है इसको लगाने का। ये इस पर मैं एक वीडियो तफसीलन बना चुका हूँ पहले भी, ये 5 पिन STR के मतलब, और उसमें मैंने इसकी डिटेल फ्रिक्वेंसियाँ भी बताई थी। तो अभी इसमें हम ये इंस्टॉल करेंगे और ये जो चिप है ये मार्केट से तो मिलती को नहीं, तो हम इसकी जगह ये 5 पिन STR रिप्लेस करेंगे। तो अब ये 5 पिन STR उन सप्लाई में लगता है, याद रखिएगा, जिनमें नंबर 1 तो ये आपका कपलर लगा हुआ हो, नंबर 2 आपका यहाँ पे ये 15 वोल्ट ड्राइव करने के लिए यहाँ पे आपका जो है ये डायोड मौजूद हो, रेक्टिफायर, और तीसरे नंबर पे आपका ये जो चॉपर है यहाँ आपके जो मेन वोल्टेज हैं वो एंटर होते हैं, यानी ट्रांसफार्मर से ये 350 वोल्ट हैं, ये पॉजिटिव नेगेटिव यहाँ पे जाती हो, ड्रेन का पॉइंट हो, और आपका जो डायोड है उसके 15 वोल्ट का पॉइंट हो और पीसी आपकी लगी हो। तो जो भी सप्लाई इस डिज़ाइन में बनी होगी उसमें आप ये 5 पिन STR लगा सकते हैं, उसमें ये आराम से चलता है और बेहतरीन परफॉर्म करता है। तो अभी इसको बाहर निकालते हैं। तो बाहर निकाल के तो इसके जो मैं पॉइंट है वो आपको बताता हूँ कि कहाँ पे ये 5 पिन STR हैं, इसके कौन सा पॉइंट कहाँ पे लगेगा और ये किस तरह परफॉर्म करेगा। अच्छा दोस्तों, इसमें मैंने इसके कनेक्शन कर दिए हैं 5 पिन STR के। आपको मैं एक चीज़ बताता चलूँ, एक तो ये मैंने बाहर निकाली है इसकी ये जो आईसी थी। अच्छा, ये आईसी नहीं होती, इसको भी समझ लें, ये दिखने में आईसी है लेकिन ये आपका जो है ना वो यूँ समझिए कि एक ट्रांजिस्टर की तरह ना, एक FET की तरह काम करती है, यानी ये IC टाइप FET आप इसको कह सकते हैं। तो इसमें आपका ड्रेन और गेट और सोर्स का पॉइंट भी होता है और फीडबैक भी इसी के अंदर उन्होंने बनाई होती है। तो अब यहाँ पे मैंने इसके पॉइंट इसके कनेक्शन कर दिए हैं 5 पिन STR के। आपको मैं दिखाता चलूँ कि इसके पॉइंट कहाँ करने हैं और किस तरह करने हैं। ये पॉइंट सारे मैंने सीधी साइडवेज इसलिए किए कि आपको ये आसानी के साथ ज़हन नशीन हो जाए। ये इसका जो ग्रीन और ब्लैक, ये 2 इसके कलर है ना, ये आपके सीधे इस कैपेसिटर की पॉजिटिव और नेगेटिव पे आ जाएंगे। यानी यहाँ पे देखें, मैं एक मिनट इसका फ्लैश ऑन करता हूँ, ये देखें, ये आपका ब्रिज डायोड लगा हुआ है और ये इसका पॉजिटिव पॉइंट है, ये पॉजिटिव लिखा हुआ है, और ये नेगेटिव पॉइंट है। ये ब्लैक नेगेटिव पे आ गई और जो ग्रीन है वो पॉजिटिव पे आ गई, और ये दोनों सीधे पॉइंट आपके कैपेसिटर पे आते हैं। तो ये तो आपने ध्यान में रख लेना कि ये ग्रीन और ब्लैक आपका पॉजिटिव और नेगेटिव पे आ गया। पीछे बज गई आपकी 3 तारें।
तो ये जो पीला कलर है ये वाला, ये ड्रेन का पॉइंट होता है, यानी जहाँ से ये आपका एफईटी ड्रेन कर रहा होता है और ये सीधा इसकी निशानी होती है कि ये सीधा आपके जो है वो चॉपर में जाता है। तो ये पीला कलर आपका जो है वो ड्रेन पे लग गया, पीछे बच गए आपकी 2 तारें। ये जो रेड वायर है ये आपके इस डायोड की पॉजिटिव के ऊपर लगती है, जहाँ से 15 वोल्ट आपको इसकी फीडबैक के लिए मिलते हैं इनपुट में। यहाँ ये 15 वोल्ट का पॉइंट ये होता है, और यहाँ पे ना एक छोटा कैपेसिटर लगा होता है इस तरह का, ये वाला। ये आपने बाहर निकालना है, लाजमी बाहर निकालना है। अगर ये आप बाहर नहीं निकालेंगे तो ये आपको इसकी फीडबैक इसके साथ लिंक करवा देगा और ये आपका जो 5 पिन STR है ये जल जाता है। उसके बाद आपकी ये जो वाइट आखिरी तार बचती है ये आपके कपलर की फीडबैक के ऊपर लगती है। और यहाँ पे आपका ये देखें, ये आप जो कपलर लगा होता है इसकी एक जो टांग है ये आपकी सीधी इस कैपेसिटर के नेगेटिव पे आती है, और दूसरी जो है ये सीधी इस आईसी के फीडबैक पॉइंट पे जाके यहाँ पे टच हो रही थी इधर। तो यहाँ पर आपने ये वाइट जो आपकी वायर है वो आपने इधर लगानी है। और यहाँ पे एक छोटी एसएम रेजिस्टेंस लगी हुई थी, यहाँ पे मैं आपको फोकस करके दिखाता हूँ इस जगह पे। ये इसको मैंने यहाँ से रिमूव किया है क्योंकि ये जो रेजिस्टेंस है ये इसकी फीडबैक को इस पीएफ और इस रेजिस्टेंस के थ्रू कंट्रोल करवा रही थी। तो हमने इसमें चूँकि ये 5 पिन STR नया लगाना होता है, इसमें ऑलरेडी रेजिस्टेंस हैं और ये फीडबैक इसकी ऑलरेडी कंट्रोल होती है, तो यहाँ पर ये रेजिस्टेंस का आपने यूज़ नहीं करना, इसको रिमूव कर देना होता है। तो जब यहाँ पे हमने ये तार लगाई तो हमारे ये जितने पॉइंट हैं वो मुकम्मल हो गए, यानी हमारा ये जो सर्किट है वो कंप्लीट हो गया। तो अब इसको एक दफ़ा ऑन करके देखते हैं। और ऑन करने के लिए मैंने पहले बताया कि ये जो आपका पॉइंट है ये नेगेटिव है, यहाँ नेगेटिव लगाएंगे और यहाँ पर आपकी जो है वो यानी फेस लगेगी, ये न्यूट्रल और ये फेस यहाँ पर आप लगा के तो इसके सेंसर वगैरह आपने सीधे कर लेने हैं। और ये इसका डिस्प्ले, तो अभी मैं इसको लगाता हूँ तो ये देखें ये बिल्कुल प्रॉपर तरीके से हमारा जो कार्ड है ये ऑन हो चुका है। तो अब ये इसमें इतना ये मुश्किल कोई नहीं लगाना, ये बिल्कुल आसानी से ये बिल्कुल लग जाता है। और जो है वो काफ़ी सारे कारीगर इसको ये समझ के कि अब ये तबाह हो चुका है, ये ख़राब हो चुका है, अब ये काबिल इस्तेमाल नहीं रहा, इसको फेंक देते हैं या इसको यूज़ में नहीं लाते। तो आप आसानी के साथ इसमें ये 5 पिन STR लगा के तो इसको ऑपरेट कर सकते हैं। तो ये देखें ये बिल्कुल प्रॉपर तरीके से इसका रिमोट भी काम कर रहा है और ये हमारी जो सप्लाई है ये हीट भी नहीं हो रही, बिल्कुल एक्यूरेट जहाँ जितने वोल्ट बनते हैं ये वहाँ पे उसके वोल्टेज आ गए हैं। तो उम्मीद है कि आप दोस्तों को नया ज़रूर कुछ सीखने को मिला होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, कमेंट में अपनी राय का इजहार कीजिए और दोस्तों के साथ वीडियोज़ को शेयर कीजिए।